क्या हो गया भाई? अरे पैसे तो फीस वापस करो यार, तुम छोड़ो 500 में वो क्या गया? अरे गाने तो बजते ही नहीं है, कौन बदल देता है, कोई बंद कर देता है, क्या सिस्टम है? अरे यार वर्कआउट मैं लगवाता हूँ ना, चलो मैं करवाता हूँ यार। लेकिन ये साला कर क्या रहे हैं आप? बंदों को 500 में करवा। आज पट्टे चक लेंगे, आज पट्टे चक लेंगे, चक लेंगे। थैंक यू भैया।